नमस्कार, मैं वंदना अग्रवाल और आप देख रहे हैं राइट इंडिया प्लस। मौजूद हैं इस वक्त हम संगम विहार में और जैसा कि आजकल सबसे ज़्यादा परेशान जो लोग हैं वो पानी से हैं। पहले पीने के पानी से परेशान थे और अब जो ऊपर से जल बरस रहा है उसके भराव से परेशान हैं। जो भी पार्टियां एक्टिव हैं, अगर हम बीजेपी की बात करते हैं या आम आदमी पार्टी की बात करते हैं, दोनों सिर्फ सियासत कर रहे हैं। जनता परेशान हो रही है, इससे किसी को कोई मतलब नहीं है। इसी मुद्दे पे जेजेडी का क्या कहना है, इसको लेकर आज हम संगम विहार में मौजूद है और हमारे साथ में दिनेश प्रसाद जायसवाल जी मौजूद हैं, जो कि युवा प्रदेश अध्यक्ष हैं जनता दल यूनाइटेड के। तो इनसे बात करते हैं, इस पार्टी का क्या कहना है, किस नजरिए से जनता की परेशानी को देखते हैं। सर, सबसे पहले स्वागत है राइट इंडिया प्लस पे। आपको धन्यवाद। सर, पानी को लेकर जनता में हाहाकार मचा हुआ है। पहले पीने का पानी नहीं था, इसको लेकर जनता बहुत ज़्यादा परेशान थी। अब जो आसमान से पानी बरस रहा है, उससे जो भराव हो रहा है, उससे लोग परेशान है। क्या कहना चाहेंगे? जी, सबसे पहले तो बात यह है कि पानी की समस्या अभी ख़त्म नहीं हुआ। पानी की समस्या अभी भी बढ़ा हुआ है। जो पानी अभी भी हमारे पास फ़ोन आ रहा है, पानी कहीं किसी का पूर्ति हो नहीं पा रहा है। बारिश बेशक हुआ है, रह गया जल भराव की समस्या। जल भराव की समस्या में जो है केजरीवाल सरकार ये कहते थे कि मैं दिल्ली के कूड़ा उठाऊंगा, पर वो हमारी गलियों को तो सफाई कराए नहीं होने के कारण नाले सीवर जो भी हमारे जाम हो चुका है, वह पानी ऊपर नाले रोड पे बह रहा है। जो आज हमारे स्कूल चालू हो चुका है, बच्चे लोग इस समस्या का सामना कर रहा है और बच्चे लोगों को जैसे अभी मलेरिया फैलने का डर है, डेंगू फैलने का डर है। तो केजरीवाल सरकार का जो एमसीडी में केजरीवाल जी का बहुमत है, उन्होंने एमसीडी में कुछ भी नहीं किए। सर, संगम विहार की बात कर लेते हैं, क्योंकि मौजूद भी इस वक्त संगम विहार में है हम और अभी बारिश भी हो रही है, तो यहाँ पर पानी का भराव हो रहा है बहुत अच्छे से। लेकिन अगर जो यहाँ के विधायक है दिनेश मोनिया जी, जब हमने उनसे बात करी तो उन्होंने कहा हमने संगम विहार में बहुत अच्छी सुविधा कर दी है और पानी बारिश होने के 1 घंटे के बाद निकल जाता है, अब कोई जल भराव नहीं होता। तो इसको किस नज़र से देखते हैं? देखिए, ये कोई सुविधा नहीं हुआ है, ये मतलब अपनी बचाव के लिए कुछ भी कह लें। मेन समस्या है पानी का निकासी। इन्होंने जो मेन बीच पे सीवर पहले से डला हुआ था, उस सीवर लाइन को सफाई किया नहीं। उस सीवर लाइन से पानी जा नहीं पा रहा है। अगर उस सीवर लाइन से पानी जाने चालू कर दे तो हमारे रोड पे पानी की भराव नहीं होगा, पानी की समस्या नहीं होगा। रह गई रोड के दोनों तरफ जो बड़ी बड़ी नाली बना पड़ा है, उसमें जाके देखिए वो नाला जाम है, नाला से पानी निकल नहीं पा रहा है। वो पानी मजबूरन रोड से निकल रहा है, इसलिए हमारे पब्लिक को समस्या हो रहा है। सर, जिस तरह से पब्लिक जल के लिए परेशान थी, तो बीजेपी ने प्रदर्शन किया और आतिशी जी हैं वो भी अनशन पे बैठी। दोनों ही सियासत कर रहे हैं, एक दूसरे पे आरोप प्रत्यारोप की राजनीति खेल रहे हैं, लेकिन जनता फिर भी परेशान है। इस बात को किस नज़रिए से देखते हैं? आप देखिए, अब रह गए आतिशी जी का, तो आपको ये भी पता होगा कि दिल्ली का जल बोर्ड किसके हाथ में है? दिल्ली सरकार के हाथ में तो है। फिर वो पब्लिक को बहाना बना के बीजेपी के सरकार के खिलाफ धरना प्रदर्शन करे, ये काम करना नहीं चाहता। अपनी जिम्मा से हट करके बीजेपी को दोषी ठहराना चाहता है, जबकि सच्चाई एक अनजाने आदमी से भी पूछिएगा तो सच्चाई तो ये है कि दिल्ली का जल बोर्ड दिल्ली सरकार के अंदर में आता है। फिर इसमें बीजेपी का तो कोई मतलब ही नहीं रह जाता है। फिर ये जो है से खामोखाम बीजेपी के प्रति धरना प्रदर्शन करना कोई इनका ज़रूरत नहीं है। ये लोग बोलते हैं कि हरियाणा से पानी नहीं आ रहा है, वहाँ पे बीजेपी की सरकार है, वो पानी छोड़ेगी तब दिल्ली में पानी आएगा, तब हम लोगों की पानी की पूर्ति करेंगे। देखिए, हरियाणा जितना पानी छोड़ता था उतना पानी आज भी आप वहाँ वाटर लेवल जाके चेक कर लीजिए, वाटर लेवल उतना ही का उतना ही है। ठीक है, इनको कुछ नहीं करना है। चुनाव आया है, चुनाव में अपनी राजनीतिक केजरीवाल जी अंदर हैं और उनकी जो मंत्री बाहर हैं, वो अपनी राजनीतिक रोटी सेक रहे हैं। जनता को ये जान रहा है कि हम पानी तो दे नहीं पाए, तो पब्लिक के बीच में हम क्या ऐसा करें कि पब्लिक के बीच में बने रहते। पब्लिक को गुमराह करने के लिए बीजेपी के प्रति धरना प्रदर्शन करता है। अच्छा सर, जैसे जेडीयू की हम बात कर लें, आप जेडीयू से हैं, तो संगम विहार में जो पानी की परेशानी है, इसमें जेडीयू क्या रोल निभा रहा है जनता को, जिससे प्रॉब्लम से छुटकारा मिल जाए, थोड़ा बहुत राहत मिल जाए? ये हम जहाँ भी पब्लिक हमारे पास आता है समस्या लेके, हम कोशिश तो यही करते हैं कि जनता को, चाहे जो बोर्ड चलाता है उसको कह के कि भाई इधर 24 घंटा चला दो, इधर 24 घंटा चलाओ, इस मार्फत से उनको पानी पहुंचा पाते हैं। और बाद वहाँ की कहीं थोड़ा बहुत परेशानी होता है, नहीं पहुंच पा रहा है, तो जो जनता आता है हम प्राइवेट पानी मंगा के उनको दे रहे हैं। तो प्राइवेट पानी की आपने बात करी, तो टैंकरों से आते हैं प्राइवेट पानी, और टैंकर तो पेड़ होते हैं।
ये टैंकर का जो है पेड होता है, टैंकर का मेन यह है कि यहाँ पानी का हो रहा है कालाबाजारी, और वो कालाबाजारी हो रहा है केजरीवाल सरकार के अंदर में। तो सर इस बारे में को लेकर हमने जब दिनेश मोने जी से बात करी तो उनका ऐसा कहना है कि ये जो टैंकर वाले पैसे मांगते हैं इसमें भी पब्लिक का ही रोल है, क्योंकि पब्लिक उनको पैसे देती है कि उनके घर में पूरा एक बार में टैंकर उतर जाए या उनको जल्दी पानी मिल जाए। तो कमी पब्लिक की है, पब्लिक अपनी मर्जी से उसको पैसा देती है। एक बात बताइए, आपके घर अगर पानी आ जाता आप किसी को पैसे दे देंगे? तो फिर इसी तरीके से जिस पब्लिक को पैसा नहीं आ रहा है कि दिनेश मोहनिया जी का आ रहे हैं, दिनेश मोहनिया जी को मेरे समक्ष बुलाइए, ये रहा मेरे पास दिल्ली जल बोर्ड का कंप्लेंट नंबर, ठीक है, जो हमने पानी बुकिंग किया है। और जब वहाँ कॉल किया जा रहा है तो कह रहा है ये पानी आपका पॉइंट पे चला गया था। भैया वो किसके पॉइंट पे आया और किसका साइन करा के ले गया, वो क्या दिनेश मोहनिया जी दिखाएंगे? अपने जो दिल्ली जल बोर्ड का उनका अफसर है उससे जवाब मांगेंगे कि भाई किस पॉइंट पर और किसका गया। जब कंप्लेन राम जी शाह का था तो ये पानी किसके यहाँ गया? राम जी शाह का साइन गया है यहाँ से? नहीं गया है ना। फिर किस अधिकार से दिनेश मोहनिया जी कह रहे हैं कि पब्लिक पैसे दे रहा है? पब्लिक तो मजबूर है, जब प्यास से मरेगा तो पैसा देगा ही। सर दिल्ली जेडीयू की अब जो आगे विधानसभा चुनाव आ रहे हैं तो जेडीयू में कितनी तैयारियां हैं उसकी? जी जेडीयू में अभी हमारी पूरी दिल्ली में फुल तैयारी चल रहा है और जेडीयू दिल्ली में अच्छे ढंग से चुनाव लड़ेंगे और जनता की आवाज़ सुनेंगे। जेडीयू बिहार का आप लोग पहले इतिहास सुने होंगे कि बिहार को कहा जाता था जंगल राज। वो दिन था कि हम लोग अगर एक बारिश हो गया, एक कीचड़ हो गया तो कहीं चलना के लिए मुश्किल होता था। आज वो बिहार है कि जितनी अच्छी रोड बिहार में है उतनी अच्छी रोड दिल्ली में भी नहीं है। बिहार की एक पतली सी गली में चले जाएंगे, जो 2 फुट की गली होगा वो भी पक्का होगा, वो भी आरसीसी होगा, ठीक है। पहले बिहार में था कि शाम को 5 बज गया था, आप घर से हमारी माता बहनें नहीं निकल पाती थी। आज मैं कहता हूँ जेंट्स तो छोड़ दीजिए, हमारी माता बहन है रात को 2 बजे कहीं निकल जाए और कोई हादसा हो जाए तो बता दीजिए। ये नीतीश जी का हमारा सोच है। वही प्रकार से हम लोग दिल्ली का विकास करेंगे। जैसा बिहार को तरक्की हुआ है वैसा ही तरक्की दिल्ली का होगा। सर विधानसभा चुनाव फरवरी में आने वाले हैं, आप लोग भी एक्टिव है विधानसभा चुनाव के लिए, तो क्या क्या मुद्दे आपके इस चुनाव में रहने वाले हैं? जी मेन मुद्दा तो हम लोगों का है जी, दिल्ली में अभी तक पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा सीवर लाइन के नाम पे बहुत तगड़ा घोटाला हुआ है, इसका सीबीआई जांच होनी चाहिए। घोटाला किस तरीके का? जैसे कहीं सीवर लाइन डालना था 18 इंची में, 24 इंची में, वहाँ डाला गया है 12 इंची में। कहीं जैसे कि सीवर लाइन का डालने के बाद उस पर यह था कि उसको रिपेयर कर दिया जाएगा, ऐसा कुछ नहीं हुआ। एग्जाम्पल दे सकते हैं सर, कहाँ की बात कर रहे हैं? ये संगम विहार विधानसभा है। अच्छा, संगम विहार में ऐसा हुआ है? जी अच्छा, हम सारे गली आपको सर्वे करके दिखा देंगे। अच्छा, जो भी रोड था खोद दिया गया, लग ही नहीं रहा कि ये गली कभी बना था, ठीक है। कोई रिपेयर नहीं हुआ, कोई कुछ नहीं हुआ। वही हमारे संगम विहार में केजरीवाल जी का विधायक भी है, केजरीवाल जी का तीनों का तीनों निगम पार्षद है। कोई गली मुझे दिखा दीजिए कि सफाई है। अभी बारिश हो गया ना, गली के नाले के बजाय रोड पे पानी चल रहा है, नाले से चलने के बजाय। क्यों? नाले जाम है, नाले की सफाई नहीं हो रहा है। तो यही है हमारी जो है से दिल्ली में, जैसे हम लोगों ने बिहार को चमकाया है उसी प्रकार से दिल्ली में चमकाएंगे। आज 10 साल हो गया, केजरीवाल जी बता दें कि पूरी दिल्ली में कितने फ्लाईओवर बनाए हैं और कितने रोड बनाए हैं, कितने गली बनाए हैं। सिर्फ और ढकोसला किए हैं 10 साल में। जो दिल्ली जल बोर्ड का पानी आता है 48% पानी वेस्टेज जा रहा है, जो जर्जर हालत में है पाइपलाइन, क्या उसको रिपेयर भी नहीं किए हैं। उसके बारे में आतिश जी का ऐसा कहना है कि ये बीजेपी वालों ने खुद तोड़ी है आम आदमी पार्टी को बदनाम करने के लिए। जी अब कहने के लिए मैं कह दूँ आपने तोड़ा है, तो अगर हम तोड़ रहे हैं तो आप अपना चौकीदार तो बैठा के रखते हैं ना कि हमारा पाइप टूट रहा है इसलिए ये हाल है। ये तो जिम्मा आपका है ना। ये उंगली उठाना आसान है दूसरे के ऊपर। ये कहे कि मेरे पास, मैंने जो फ्री का ढकोसला करके मैं दिल्ली में कोई काम नहीं कर पाया, अब मेरे पास पैसे नहीं है इसलिए मैं कर नहीं पा रहा हूँ। दूसरे के ऊपर उंगली उठा दे जी, वो तोड़ दिया, वो तोड़ दिया। आप अपना जिम्मा क्या है आपका? आप मंत्री है ना, जल मंत्री है ना आप। आपका सुविधा क्या, आपका कहना क्या है? आप हमें पानी मुहैया कराएंगे ना। ये पाइपलाइन को चेकिंग करने का काम किसका है? मंत्री जी का। पानी पहुंचाने का काम किसका है? मंत्री जी का। ये सब काम मंत्री जी का है।
न कि दूसरे के ऊपर उंगली उठाने का। तो मंत्री जी तो अनशन पे भी बैठी थी पब्लिक के लिए कि हरियाणा से पानी मिल जाए, मोदी जी को चिट्ठी भी लिखी थी हरियाणा से पानी मिल जाए, लेकिन फिर भी नहीं मिला। देखिए, वो तो कर रही है ना पब्लिक के लिए। पब्लिक के लिए नहीं कर रहा है, पब्लिक के सामने वो ढोंग कर रहा है। ये उनके पास कोई मुद्दा नहीं बचा हुआ है अग्रिम चुनाव में आने के लिए, इस कारण से वो पब्लिक के निगाह में वो ढोंग ढकोसला कर रहा है। सर, अनशन पे बैठना तो ढोंग नहीं होता। नहीं, ढकोसला कर रहा है वो, अपने एक बने रहने के लिए, पब्लिक में बने रहने के लिए ढोंग कर रहा है। ये सिर्फ पब्लिक में बने रहने का बात है और कुछ नहीं है। क्योंकि खुद ही बता दीजिए, आप अगर मुझे जल मंत्री बना दिए तो जिम्मेवारी मेरा बनता है ना आप तक पानी पहुंचाना, पाइप को देख रेख करना। फिर हम किस हिसाब से जाएंगे अनशन पर बैठने के लिए? हम तो उसकी देख रेख करेंगे, जनता तक पानी कैसे जाए उसके लिए करेंगे। ये थोड़ी ना कि हम जाके अनशन पर बैठ जाएंगे। और मैं तो यही कहता हूँ कि संगम विहार का चुनाव संगम विहार की मुद्दा पे होना चाहिए। संगम विहार का जो परेशानी लोकल लोग सुन सके, ठीक है, संगम विहार के बीच के बंदा के बीच ही ये चुनाव होना चाहिए, ना कि बाहर की कैंडिडेट संगम विहार पर उतरना चाहिए। ऐसा क्यों सर? ये जो आपने भी बात करी है कि संगम विहार का ही कैंडिडेट होना चाहिए, बाहर का क्यों नहीं होना चाहिए? बाहर वाले देख रहे हैं, यही देख रहा हूँ, जीत लिया चल दिया, जीत लिया चल दिया। हमारे संगम विहार में पानी बह रहा है। मैं बता रहा हूँ, कुछ दिन पहले की बात, मैं आ रहा था, मेरे गाड़ी के आगे मोहनिया जी की गाड़ी था, उसका ड्राइवर कह रहा गाड़ी पीछे करो पीछे करो, जा रहे हैं वापस। तो मैंने ये देखा, मैंने जानता नहीं था कि मोहनिया जी का गाड़ी है, तो पानी भरा हुआ था, तो वो वापस हो गए। क्या मैं कहना चाहता हूँ, उनका घर अगर संगम विहार में होते तो वापस जाते हैं। उस पानी को तैर कर, चाहे जैसे ही भी हालात में अपने घर को आते। तो हमारे संगम विहार की समस्या जो हमारे संगम विहार के रहने वाले हैं वही जान सकते हैं, बाहर की कोई नहीं जान सकता। तो ये थे हमारे साथ दिनेश प्रसाद जायसवाल जी, और बहुत अच्छी अच्छी बातें इन्होंने हमें बताई। जैसे कि सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आम आदमी पार्टी की, जिसने ये कहा था आप हमें वोट दो, हम हर घर में नल से जल देंगे। तो नल से जल कितना दिया है, कितना वो अपनी बात पर रहे हैं, ये हम और आप, पूरी दिल्ली इस चीज़ को जानती है, पूरा भारत इस चीज़ को समझ चुका है। उसके बाद बात अगर संगम विहार की करें तो संगम विहार में जो सबसे बड़ी परेशानी थी कि जल भराव जो हो जाता है, दिनेश मोहनिया जी से जब इस बारे में बात की गई तो उन्होंने कहा हमने बहुत ज़्यादा सुविधाएँ करी हैं। पहले जो जल 3 दिन में निकलता था वो अब 1 घंटे में निकल जाता है, लेकिन हालात अब भी वहीं के वहीं है। सीवर की बात उन्होंने कही, हमने 6 फुट सीवर डाले हैं, लेकिन सीवर जाम होने की वजह से पानी फिर भी रोडों के ऊपर बहता हुआ नजर आता है। और बारिश के अंदर देखने लायक होता है कि किस तरह से लोगों के घरों में, लोगों की दुकानों में पानी पहुंच जाता है। बारिश अभी भी हो रही है, हम अगला वीडियो आपको दिखाएंगे किस तरह से जल भराव हो रहा है, लोगों के घरों में पानी चल रहा है, लोगों से बातचीत करेंगे। और दूसरी बात, जैसा कि सर ने बताया कि जहाँ का भी चुनाव लड़ा जाता है तो कैंडिडेट उस एरिया का होना चाहिए। संगम विहार का दुर्भाग्य है कि यहाँ पर आम आदमी पार्टी का जो कार्यकर्ता है या उससे पहले जो बीजेपी का कार्यकर्ता था, कोई भी संगम विहार का नहीं था। और जब तक संगम विहार का कैंडिडेट संगम विहार से नहीं होता है तब तक वो ग्राउंड में क्या क्या परेशानियां पब्लिक फेस कर रही है इस बारे से परिचित नहीं होता है। तो सबसे बड़ी कमी हमारे संगम विहार में यही है। जैसे कि सर ने ये कहा कि अगर अब की बार जो जनता वोट दे तो ये ध्यान में रख कर दे कि जो कैंडिडेट होना चाहिए वो हमारे एरिया से ही होना चाहिए, ताकि वो पब्लिक की परेशानी को समझे और उसका सॉल्यूशन करे।